115 लीटर का है, तो बिल्ड क्वालिटी बहुत ही अच्छी है। यहाँ पर ये स्विच की क्वालिटी है हाई, लो, मीडियम। सुमो है इसका मॉडल। 115 लीटर का आपको यहाँ पर वाटर टैंक मिलता है, नीचे आइस ट्रे, 3D लोगो आपको मिल जाता है, पूरी IP और टेक्नोलॉजी। यहाँ पर आपको फिल्टर मिल जाता है, जिसकी वजह से आपको और भी अच्छी और बिल्कुल प्योर और हेल्दी आपको एयर मिलती है। और ये है इनलेट वाली पाइप, ओवरफ्लो वाला यहाँ पर होल दे रखा है, वाटर इनलेट वाला ऑप्शन दे रखा है, ब्लू कलर का है यानीकॉम। कहते हैं लो स्पीड पर। अच्छी लगी हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, मास्क पहने और सोशल डिस्टेंसिंग का ध्यान रखें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय।